जय श्री राम। दिवाली के बाद से लोग बड़े परेशान हो रहे हैं पोल्यूशन के कारण। खांसी हो रही, जुकाम हो रहा, दमे के मरीजों को बहुत तकलीफ हो रही है। तो मैं आपको एक चमत्कारी औषधि बताऊंगी। इससे आपकी खांसी जड़ से खत्म हो जाएगी और सांस लेने में दिक्कत भी नहीं होगी। दमे के मरीजों को तो बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। ये चमत्कारी औषधि है पीपली, शहद, काली मिर्च, मोटी इलायची। 10 ग्राम पीपली, 20 ग्राम काली मिर्च और 30 ग्राम बड़ी इलायची, तीनों मिलाकर पीस लें और 1/4 चम्मच शहद के साथ लें। सुबह शाम लेने से आपकी खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और दमे के मरीजों को तो बहुत ही ज़्यादा फायदा होएगा।